नमस्कार दोस्तों। तो स्पोर्ट्स कार आप देखते होंगे उनका स्टाइल और साइज बहुत ही छोटा और कॉम्पैक्ट टाइप का होता है। पर ऐसा क्यों किया जाता है उसे नहीं पता, मैं बता देता हूँ। अब तो एक्चुअली करने का मीनिंग ये है, जो स्पोर्ट्स कार होती है वो बनाई जाती है उनकी ट्रैक के लिए। पर अगर वो एसयूवी टाइप में बना देंगे तो इतनी स्पीड गेन नहीं कर पाएगी। वही एक स्पोर्ट्स कार की जो स्पीड होती है वो होती है 300 से 400 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार। वही एक एसयूवी की होती है 200।